राजू बहुत अच्छा और दयालु था। उसके दो खास दोस्त थे, एक कुत्ता जिसका नाम था शेरू और एक चिड़िया जिसका नाम था चिंकी। राजू रोज सुबह उठकर शेरू के साथ खेतों में खेलता और चिंकी पेड़ पर बैठकर मीठी आवाज में गाना गाती। तीनों की दोस्ती बहुत गहरी थी। एक दिन राजू जंगल की तरफ खेलने चला गया। शेरू उसके साथ था और चिंकी ऊपर ऊपर उड़ती जा रही थी। तभी अचानक राजू एक गहरे गड्ढे में गिर गया। राजू जोर जोर से रोने लगा। शेरू ने गड्ढे में झांका और जोर से भौंकने लगा ताकि कोई मदद आ जाए। चिंकी तुरंत उड़कर गांव पहुंची और लोगों के कानों के पास चहचहाने लगी जैसे कुछ बताना चाहती हो। गांव वालों को शक हुआ और वे चिंकी के पीछे पीछे जंगल आए। शेरू लगातार भौंकता रहा और आखिरकार गांव वालों ने राजू को गड्ढे से रस्सी की मदद से बाहर निकाल लिया। राजू बहुत खुश हुआ और बोला, अगर मेरे दोस्त शेरू और चिंकी न होते तो मैं आज यहाँ न होता। तीनों दोस्त फिर से साथ खेले और खुश रहने लगे। एक छोटे से गांव में मिट्टू नाम का एक प्यारा बच्चा रहता था। उसका सबसे अच्छा दोस्त था उसका कुत्ता टॉमी। टॉमी बहुत समझदार था और हमेशा मिट्टू की रक्षा करता था। एक दिन मिट्टू और टॉमी बगीचे में खेल रहे थे। अचानक उन्हें एक आवाज सुनाई दी, ची ची ची। मिट्टू बोला, अरे टॉमी, ये आवाज कहाँ से आ रही है? टॉमी भौंकते हुए एक पेड़ के नीचे गया। वहाँ एक नन्ही सी चिड़िया गिरी हुई थी। उसका पंख चोटिल था। मिट्टू ने प्यार से कहा, डरो मत छोटी चिड़िया, हम तुम्हारी मदद करेंगे। मिट्टू घर से रुई और पानी लाया। टॉमी ने चिड़िया की रखवाली की ताकि कोई उसे परेशान न करे। थोड़ी देर में चिड़िया ठीक महसूस करने लगी। उसने खुशी से कहा, धन्यवाद मिट्टू और टॉमी। अगले दिन अचानक टॉमी जंगल की तरफ भाग गया। मिट्टू डर गया और उसे ढूंढने लगा। तभी वही चिड़िया आसमान में उड़ती हुई आई और जोर जोर से चहचहाने लगी। मिट्टू ने उसकी आवाज का पीछा किया और टॉमी को ढूंढ लिया। टॉमी खुश होकर भौंकने लगा। मिट्टू बोला, देखो टॉमी, हमारी दोस्त चिड़िया ने हमारी मदद कर दी। तीनों दोस्त खुशी से खेलने लगे। बहुत दूर एक हरी भरी पहाड़ी थी। उस पहाड़ पर जानवर बहुत खुश रहते थे। हाथी, हिरन, बंदर, चिड़िया और एक बूढ़ा कुत्ता कालू। पहाड़ पर साफ हवा, मीठा पानी और सुकून था। जानवर कहते थे, ये पहाड़ हमारा घर है। बदलाव की शुरुआत। एक दिन नीचे शहर से तेज आवाजें आने लगी। मशीनें, गाड़ियां और पेड़ कटने की आवाजें। धीरे धीरे पेड़ कम होने लगे, पानी सूखने लगा, हवा भारी हो गई। हिरन बोला, अब यहाँ खाने को कुछ नहीं बचा। चिड़िया उदास होकर बोली, मेरे बच्चों के लिए जगह नहीं रही। शहर की ओर मजबूरी। एक रात सारे जानवर पहाड़ की चोटी पर इकट्ठा हुए। हाथी की आंखों में आंसू थे। हाथी बोला, हमें शहर की तरफ जाना पड़ेगा, ये पहाड़ अब हमें नहीं बचा सकता। सब जानवर चुपचाप चल पड़े। पीछे मुड़कर उन्होंने अपने पहाड़ को देखा जहाँ कभी खुशियाँ थीं। शहर की सच्चाई। शहर में शोर था, धुआं था और डर। जानवर डर गए। बंदर बोला, यहाँ आसमान भी रोता है। बूढ़ा कुत्ता कालू बैठ गया और बोला, हमने पहाड़ खो दिया। सबसे दुखद पल। एक छोटी चिड़िया वापस मुड़ी और बोली, मैं शहर में नहीं रह सकती। वह पहाड़ की ओर उड़ गई, लेकिन वहाँ अब कुछ बचा नहीं था। बारिश होने लगी। जानवर भीगते हुए एक दूसरे से लिपट गए। हाथी बोला, अगर इंसान ने प्रकृति को नहीं बचाया तो जानवरों के पास कोई घर नहीं बचेगा। सीख। जब जंगल कटते हैं तो सिर्फ पेड़ नहीं गिरते, किसी का घर टूटता है।